हेलो, गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स। वेलकम टू टीमेक्स सूरत। आज हम देखेंगे कि जूम ऐप के ज़रिए हम प्रेजेंटेशन वेबिनार कैसे अटेंड कर सकते हैं। राइट, अगर आपको किसी ने वेबिनार का व्हाट्सएप लिंक भेजा होगा, फर्स्ट ऑफ ऑल आपको प्ले स्टोर पे जाना है। यहाँ पे गूगल प्ले पे जूम ऐप सर्च करना है। जूम जैसे ही हम सर्च करेंगे, हमारे यहाँ सामने ये जूम क्लाउड करके पहला आ जाएगा। राइट, हम ये ऐप ओपन करेंगे। मैंने पहले से इंस्टॉल कर रखी है तो मेरे पास ओपन का ही ऑप्शन आ रहा है, लेकिन आपको यहाँ पे इंस्टॉल का ऑप्शन दिखेगा। आपको यहाँ से ऐप इंस्टॉल करना है और ओपन करना है। ओपन करने के बाद आपको कुछ लॉगिन का इंटरफेस दिखेगा, वहाँ से आप लॉगिन कर सकते हो। राइट, अपनी आईडी का नाम यहाँ पे सेटिंग्स में से जाके अपनी आईडी का नाम यहाँ से चेंज कर सकते हो। एज एग्जांपल कि प्रोफाइल फ़ोटो यहाँ पे सेट कर सकते हैं। डिस्प्ले नेम बन सके तो अपना ही रखना है, ताकि किसी को कुछ डाउट ना हो। पर्सनल नोट, अपडेट पासवर्ड यहाँ से हम चेंज कर सकते हैं। ये सब चीज़ है जो हम यहाँ से चेंज कर सकते हैं। राइट, अगर जूम के बारे में बात करूँ सर, अगर आपको किसी ने वेबिनार या प्रेजेंटेशन या मीटिंग के लिए लिंक भेजा है तो कहाँ से हम देख सकते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल को आपको जहाँ पे लिंक भेजा है वो ओपन कीजिए। एज एग्जांपल मुझे व्हाट्सएप में भेजा है तो मैं व्हाट्सएप ओपन करूँगा। यहाँ से मैं देखूँगा लाइन लीडर्स में जाके, यहाँ से मैं देखूँगा मेरी स्टार्टअप इंडिया करके कोई मीटिंग थी जो किसी ने मुझे लिंक भेजी थी, तो मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा स्टार्टअप इंडिया पे। यहाँ पे मैं जूम सिलेक्ट करके जूम पे जाऊँगा। राइट, अभी ये जूम कनेक्ट हो रहा है तो थोड़ी देर हो जाएगा। राइट, यहाँ पे कनेक्ट हो गया है। तो अब शायद आपको आवाज़ नहीं आएगी। अब आपको यहाँ पे आवाज़ नहीं आएगी, तो आवाज़ के सॉल्यूशन के लिए क्या करना है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल मैं यहाँ से पहला मेरा ऑडियो डिस्कनेक्ट कर देता हूँ ताकि आपको ज़्यादा इजी वे में बता सकूँ। फर्स्ट ऑफ ऑल आप एंटर होगे मीटिंग में तो आपको यहीं दिखेगा ज्वाइन ऑडियो पे क्लिक करोगे तो आपको लिखा मिलेगा कॉल ओवर इंटरनेट। उसके ऊपर क्लिक करोगे तो आपका माइक ऑन हो जाएगा और साथ ही साथ आपको आवाज़ भी सामने वाले की सुनाई देगी। राइट, यहाँ पे स्क्रीन पे आपको जो जो चीज़ें हैं वो दिखाई देगी, जो प्रेजेंटर दिखा रहा है। यहाँ से पार्टिसिपेंट आपको दिखाई देंगे, यहाँ पे कौन कौन है। मैं अभी फिलहाल आपको सिखाने के लिए मीटिंग में अकेला ही हूँ, इसलिए एक ही बता रहा है। राइट, यहाँ पे मोर का ऑप्शन है। मोर के ऑप्शन पे जाते ही हम यहाँ पे चैट चैट का ऑप्शन है, जहाँ से हम चैट कर सकते हैं एवरीवन या पर्सनली भी। एवरीवन के साथ चैट करोगे, चैट टाइप करनी है कोई भी XYZ सेंड, सबको ये चैट दिखाई देगी आपकी। राइट, और अगर आगे बताऊं मीटिंग सेटिंग्स में जाते हैं तो हमें यहाँ पे मीटिंग की सारी सेटिंग्स मिल जाती है। और अगर किसी को रेज हैंड करना है तो वो रेज हैंड का ऑप्शन भी यहाँ पे आता है। फिलहाल होस्ट में ही हूँ इसलिए नहीं दिखा रहा। राइट, स्क्रीन शेयरिंग का और वो हम सब बाद में देखेंगे। ओके, थैंक यू गाइस। जय टीमैक्स।